जी तो अस्सलाम वालेकुम। गाड़ी है मर्सिडीज़ है, सीरीज़ मैंने आपको चेक करवा दी है। गाड़ी का यहाँ से मैं इग्निशन ऑन कर रहा हूँ, देख सकते हैं इग्निशन यहाँ से तो ऑन है, लेकिन क्लस्टर मीटर में कोई भी साइन नहीं आ रहा है। ठीक है, और गाड़ी ना क्रैंक हो रही है ना स्टार्ट हो रही है, ना ही क्लस्टर मीटर में कोई साइन आ रहा है। चेक करते हैं सबसे पहले इसके वोल्टेज बैटरी के। ये आप चेक करें, वोल्टेज बिल्कुल ही कम है इसके। सबसे पहले जंपर से स्टार्ट करते हैं, देखते हैं गाड़ी स्टार्ट होती है। जंपर मैंने भी लगाया है, ठीक है। चेक करें, अभी मैंने गाड़ी को स्टार्ट किया है, अल्हम्दुलिल्लाह गाड़ी स्टार्ट हो गई है। ये आप चेक करें, रेस दे रहा हूँ यहाँ से। ठीक है, अभी मैं आपको इसकी चार्जिंग चेक करवाता हूँ। चेक करें, इसकी बैटरी जो है वो ख़राब है, अल्टरनेटर सही काम कर रहा है। अभी इसकी बैटरी चेंज करते हैं। ये आप चेक कर सकते हैं, ये मैंने कवर निकाल लिया यहाँ से। ये देखें, यहाँ पे इसकी बैटरी की लोकेशन है। ठीक हो गया जी। तो मेरे भैया अभी देखिएगा, इग्निशन ऑन कर लिया, लाइटें भी सारी आ गई हैं, स्टार्ट किए, गाड़ी स्टार्ट हो गई है। और इसमें आप चेक कर सकते हैं, हर सिस्टम के अंदर पावर सप्लाई टू लो के फॉल्ट रहेंगे, क्योंकि बैटरी बिल्कुल लो थी, जिसकी वजह से हर मॉड्यूल ने डिटेक्ट कर लिया कि इसकी जो सप्लाई है वो लो है। ठीक है, अभी मैं यहाँ से रीसेट कर रहा हूँ। ठीक है, इंशाल्लाह सारा सिस्टम रीसेट हो जाएगा। इसमें जो स्टोर में रहते हैं ये फॉल्ट क्लियर हो जाते हैं, जो करंट और स्टोर में रहते हैं समटाइम वो भी हो जाते हैं, और ज़्यादातर वो फॉल्ट क्लियर नहीं होते हैं, लेकिन समटाइम वो भी क्लियर हो जाते हैं। ठीक है, बाकी मैं स्टार्ट करता हूँ यहाँ से दोबारा। चेक इंजन का साइन भी क्लियर हो गया अल्हम्दुलिल्लाह। जज़ाकल्लाह खैर।